हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर से एक पार्सल की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। और ये पार्सल अपना है मीशो से। और इसके अंदर है यूएसबी केबल, जो कि कॉम्बो है। और इनकी प्राइस है 172 रुपीज़, 172 रुपये। चलो इन्हें बाहर निकालते हैं। ये देखो, ये इसके अंदर ये कार्ड निकला है। ये यूएसबी केबल का बॉक्स, इसे ओपन करो तो ये देखो, ये अपनी केबल है। ये सेकंड को भी ओपन करते हैं। चलो, ये देखो, ये भी अपनी केबल। ठीक है, चलो।